हेलो अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू एमएस इलेक्ट्रोमेनिया जी। तो आज हम आपके लिए लाए हैं सुपर एशिया ट्विन टब सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का रिव्यू। तो मॉडल नंबर आप लोग देख सकते हैं SA241। 7 kg की ये मशीन है जिसमें आपको 2 ईयर मोटर वारंटी मिल रही है और उसके साथ 1 ईयर पार्ट्स एंड सर्विस वारंटी मिल रही है जी। तो बॉक्स पे हाइलाइटेड फीचर्स की बात करें तो उसमें सबसे पहले है शॉक एंड डस्ट प्रूफ प्लास्टिक बॉडी। उसके बाद है इजी वॉश ट्रे जी। तो इसमें आपको एक वॉश ट्रे दी गई है जिसमें आप अपने क्लॉथ्स रब कर सकते हैं। उसके बाद है ऑटो ब्रेक सिस्टम जी। तो ये मशीन ऑटो ब्रेक भी करेगी। उसके बाद है पावरफुल मोटर। उसके बाद है जनाब एनर्जी सेवर। उसके बाद है ऑटो वाटर बैलेंसिंग रिंग जी। तो ये मशीन ऑटो वाटर बैलेंस भी करेगी। उसके बाद है लिंट फिल्टर। उसके बाद है जनाब स्क्रब बोर्ड विद डबल स्ट्रोम पल्स्टर। उसके बाद है जनाब बजर साउंड। इस मशीन में बजर भी होगा। उसके बाद है हैवी गियर टेक्नोलॉजी। उसके बाद है जनाब एयर ड्रायर टेक्नोलॉजी जी। तो इसके स्पिनर में एयर ड्रायर टेक्नोलॉजी भी है जी। तो मज़ीद ये स्पेसिफिकेशंस आप लोग देख सकते हैं। मॉडल वॉशिंग कैपेसिटी है इसकी 7 kg की। स्पिनिंग कैपेसिटी है इसकी 5 kg की। 220 इसका वोल्टेज है और ग्रॉस वेट नेट वेट ये सारी चीज़ें आप लोग देख सकते हैं जी। तो चलिए अब चलते हैं अपनी मशीन की तरफ और देख लेते हैं कि हमारी वॉशिंग मशीन कैसी दिखती है जी। तो अब हमने कर लिया है अपनी वॉशिंग मशीन को अनबॉक्स। तो फ्रंट आप लोग इसका देख सकते हैं, सिंपल ग्रे कलर की ये मशीन है और इसके फ्रंट पे वही फीचर हाईलाइटेड हैं जो कि हमने बॉक्स पे देखे थे जी। तो ये है आपकी मशीन का ऑपरेटिंग पैनल। तो इसमें सबसे पहले यहाँ पर है एक वाटर इनटेक नोज़ल। उसके बाद है जनाब यहाँ पर वही फीचर है इसका डबल स्ट्रोम पल्स्टर। उसके बाद है जनाब यहाँ पर पावर की लाइट। ये है जनाब आपके पास वॉश टाइमर। उसके बाद है आपके पास वॉश सिलेक्टर 1 वे और 2 वे इसमें ऑप्शंस हैं और साथ ऑफ का ऑप्शन है। उसके बाद है जनाब आपके पास स्पिन टाइमर। उसके बाद है जनाब यहाँ पर आपके पास हैवी गियर टेक्नोलॉजी। उसके बाद यहाँ है बजर साउंड। उसके बाद है यहाँ पर आपको सुपर एशिया की ब्रांडिंग और मॉडल नंबर स्मार्ट वॉश वगैरह। यहाँ पर आपको एक और वाटर इनटेक नोज़ल मिल जाएगा जो कि मेरे ख़्याल से एट अ टाइम आप लोग एक यूज़ कर सकते हैं। तो मशीन के साथ हमें जो जो चीज़ें मिलती हैं उसमें सबसे पहले है जनाब ये बास्केट। उसके बाद है जनाब ये ड्रेन पाइप। उसके बाद है यहाँ हमारे पास एक यूज़र मैनुअल और उसके साथ वारंटी कार्ड। उसके बाद जनाब यहाँ पर आपको क्लिपर वगैरह मिल जाएंगे। तो ये है आपका वो रबिंग ट्रे जिसमें आप लोग अपने क्लॉथ्स हाथ से रब कर सकते हैं। उसके बाद ये आप लोग इसके टैंक का साइज़ देख सकते हैं और 7 kg की इसकी कैपेसिटी है वॉशिंग कैपेसिटी। उसके बाद यहाँ ये है आपके पास एयर ड्राई टेक्नोलॉजी। उसके बाद जनाब यहाँ आप लोग ये देख सकते हैं ये है आपका ड्रायर। तो इसकी स्पिनिंग कैपेसिटी है 5 kg जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। ओवरऑल अगर देखा जाए तो मशीन की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। प्लास्टिक मशीन का बहुत अच्छा है। हमारे पाकिस्तान में जो बड़े ब्रांड्स हैं उनसे काफ़ी अच्छा है ये ब्रांड। ये इसकी वॉशिंग मशीन काफ़ी अच्छी है। इसके अलावा प्राइस ब्रैकेट इसका 14 to 16 के मिड में आपको ये वॉशिंग मशीन मिल जाएगी। इसके अलावा हमारा रिव्यू आपको कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप कोई यूज्ड होम अप्लायंस सेल करना चाहते हो तो उसके लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है।
इससे पहले भी एक मशीन का मैं रिव्यू कर चुका हूँ जो कि गाबा नेशनल की वॉशिंग मशीन थी। उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग वो भी चेकआउट करें। जी तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और होम अप्लायंस के साथ। टिल देन अल्लाह हाफिज़।